जो कि सभी छात्रों को प्रॉब्लम हो रही है। क्योंकि किसी भी टाइपिंग टेस्ट में जब आपने फॉर्म भरवाया था बीआरएसएससी का, तो आपने बोला था कि भाई टाइपिंग का नॉलेज है कि नहीं, टाइपिंग जानते हैं कि नहीं, तो सभी लोग प्रॉब्लम था। कहीं पर सिस्टम का प्रॉब्लम हो रहा था, बहुत सारे लड़कों का रेड हो गया था। तो ये सब समस्याएं थी जो कि बहुत सारे स्टूडेंट को हुआ। उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग दिया है, तो उनको एक ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम आया है। सबका वर्ड तो लगभग बराबर था, पर की स्ट्रोक बहुत ज़्यादा डिफरेंस था, जिसके चलते ये समस्या हुई है। और स्टूडेंट सब जो है परेशान हैं कि उनको क्या मिलेगा, कैसा टाइपिंग का रिजल्ट बनेगा, क्या होगा, कोई पता नहीं चल रहा है। और स्टूडेंट भी परेशान हैं और सभी के घर वाले भी परेशान हैं कि आखिर कैसे क्या रिजल्ट बनेगा, क्या होगा। तो अभी तक तो बिहार एसएससी ने कुछ भी क्लियर नहीं किया है। तो मैं एक इसमें सलाह दे रहा हूँ कि आप लोग जो अपना 8 साल बर्बाद होते हुए देख रहे हैं, इसको जाया नहीं होने दीजिए। इसका एक उपाय है कि हम लोग बिहार से सूचना के अधिकार के तहत सूचना मांगेंगे कि आखिर आप लोगों ने की स्टॉक क्यों अलग अलग दिया। इससे सभी छात्रों को बहुत परेशानी हुई है। जैसा कि उन्होंने जो की स्टॉक का जो ये दिया है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आखिर की स्टॉक कितना डिफरेंस रहा। इंग्लिश टाइपिंग में इन्होंने बोला था कि भाई मैं आपको 350 वर्ड दूंगा, आपको 10 मिनट मुझसे अनिवार्य टाइप करना है। हिंदी में भी था कि 300 वर्ड दूंगा, 10 मिनट आपको अनिवार्य टाइप करना, 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से। इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट। पर इन्होंने एक ये गलती किया है कि की स्टॉक बहुत ही डिफरेंस दिया। 1840 कभी दिया, 1884 दिया, 1971 दिया, 2132 दिया। तो जिस स्टूडेंट को जिनकी टाइपिंग स्पीड थोड़ी अच्छी थी, उन्हें अगर 1840 दिया तो उन्होंने लगभग कंप्लीट कर लिया। पर जिस स्टूडेंट का टाइपिंग स्पीड थोड़ा स्लो है, वो किसी तरीके से 35 का स्पीड बना पा रहे थे, कुछ मेहनत किए जो उनका स्पीड बना, और उनको अगर 1971 और 2132 दे दिया गया और उसमें उनका टाइपिंग स्टॉक कंप्लीट नहीं हुआ, तो आज वो परेशान है कि उनका आखिर टाइपिंग रिजल्ट बनेगा कि नहीं बनेगा। उसी प्रकार से हिंदी में भी था कि हिंदी में जो है उन्होंने यहाँ पे हिंदी टाइपिंग होगा, वो आप देख लीजिएगा। हिंदी टाइपिंग में भी क्या है कि उन्होंने 10 मिनट में 300 वर्ड को दिया था। वहाँ पे 1384 कैरेक्टर था, 1431 कैरेक्टर भी था, 1471 कैरेक्टर भी था। तो ये समस्याएं थी कि स्टूडेंट को वर्ड तो लगभग इक्विवेलेंट मिल गया, पर उनको की स्टॉक सही नहीं मिला, जिसके चलते बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है। और स्टूडेंट सब बहुत ही परेशान हैं कि उनका रिजल्ट बनेगा कि नहीं बनेगा। अभी जो हम लोग का बिहार से जो टेस्ट लिया है, उसको करवाने में जो टेंडर लिया था वो टीसीएस ने लिया था। टीसीएस का फॉर्मूला 2 प्रकार का होता है, जो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। ये आप नीचे देखिए, ये जो मैंने फॉर्मूला लगाया, टीसीएस का 2 फॉर्मूला है। एक फॉर्मूला है कि वो वर्ड के हिसाब से कैलकुलेट करता है कि टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स टाइप्ड बाय द कैंडिडेट, वर्ड आइडेंटिफाइड बाय द स्प्लिटिंग विथ स्पेस, इंक्लूड बोथ करेक्ट एंड करेक्ट इनकरेक्ट वर्ड। फिर है नेट वर्ड में कि नंबर ऑफ करेक्ट वर्ड टाइप्स, एक्यूरेसी में कि नेट वर्ड पर मिनट मल्टीप्लाई 100 डिवाइडेड ग्रॉस वर्ड पर मिनट। और एक फॉर्मूला है जो हम लोग मांग कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने की स्टॉक डिफरेंस दिया है, जिसके चलते अब हम लोग को ये मांग करना पड़ेगा कि आखिर वर्ड समान था तो की स्टॉक भिन्न क्यों दिए, किस लिए दिए। ये सभी लड़के की एक बहुत बड़ी समस्या होती जा रही, क्योंकि 100% एक्यूरेसी करने वाला मुश्किल से 5% ही स्टूडेंट है जिसके ने की पूरा स्टॉक टाइप किया हो और जिनका एक भी एरर नहीं हो, मात्र 5%। यानी कि अगर हम लोग का 40,000 लड़का अगर टाइप किया है तो 5% का सोच लीजिए कि आपका क्या रिजल्ट बनेगा। तो उतना में तो हमारा जो सीट भी खाली रह जाएगा और बैकलॉग बन जाएगा सारा। तो इसलिए मैं तो बिहार से हम लोग सबका ये डिमांड हो, हम लोग सब ये आरटीआई फाइल करें कि की स्टॉक पर रिजल्ट बनाइए। आपने की स्टॉक अलग अलग जो दे दिया है, उसके चलते बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है। इस पे आयोग को अपना निर्णय लेना पड़ेगा। प्लस अभी जो हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए जो टेस्ट अभी जस्ट कुछ दिन पहले पिछले साल भी हुआ है, बीपी या बिहार पुलिस सर्विस के लिए, वहाँ पर उन्होंने इंग्लिश में 10% का रिलैक्सेशन दिया था और हिंदी में 5% का दिया था। वहाँ भी पूरा मैटर टाइप करने के लिए बोला गया था।
तो अभी तक तो बिहार एसएससी ने ईरर का भी कुछ नहीं बताया कि आपको क्या ईरर रिलैक्सेशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो अगर बहुत सारे ऐसे भी लड़के हैं कि जिन्होंने पूरा की स्टॉक कर लिया और उनकी कुछ वर्ड, कुछ कैरेक्टर गलत हो गए, जिसके चलते भी वे परेशान हैं, इसलिए बिहार एसएससी को कुछ अपना निर्णय लेना पड़ेगा। तो वो निर्णय लेने के लिए हम लोग को भी जागना होगा और हम लोग को आरटीआई फाइल करना पड़ेगा, क्योंकि बिना आरटीआई फाइल किए हुए हम लोग का रिजल्ट बनना बहुत मुश्किल लग रहा है। इसलिए हम लोग बिहार एसएससी को आरटीआई फाइल करें, उसके अलावा कोई उपाय नहीं है। आरटीआई का एक फॉर्म है जो मैंने आपको यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको ये यहाँ पे अभी आ रहा है फाइल, मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आरटीआई हम लोग को जो है ना, वो आपको बिहार एसएससी के ये हैं सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, बिहार कर्मचारी चयन आयोग, वेटनरी कॉलेज, एयरपोर्ट के पास से पूरा पटना, बिहार। ये आरटीआई का लिफाफा के ऊपर आपको लिखकर भेजना है और आपका आवेदन जो है वो इस प्रकार से रहेगा। बाजार में फॉर्मेट मिलता है, उस फॉर्मेट को आपको टाइप करके या हैंड रिटेन करके आपको वहाँ पे लिखना है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना और सीट। एक मिनट मैं आपको दिखा रहा हूँ, सेंटेंस जो है आपको मैं दिखा देता हूँ कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के बिहार के विज्ञापन 06060114 इंटर स्तरीय परीक्षा 2014 के आवेदन में टंकन की जानकारी है। ठीक है कि आपको टंकन की वहाँ ये लेना है, जानकारी है। सभी छात्रों से आवेदन की मांग की गई थी, तो हम लोगों ने उसमें टिक किया कि हाँ भाई हम लोग टंकन की जानकारी रखते हैं। उसके बाद हम लोगों का टाइपिंग टेस्ट हुआ। टाइपिंग टेस्ट के पहले एक जस्ट कुछ दिन पहले एक विभागीय पत्र आया था 1295 दिनांक 18/6/2021। उसमें ये जिक्र था कि अंग्रेजी में 35 शब्द प्रति मिनट और हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट टाइप करने थे। ये आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे। आप, मैं ये जब वीडियो डालूंगा तो आप इसे बढ़ा करके आराम से लिख सकते हैं और जो गाइडलाइन दिया है उसके हिसाब से आप आरटीआई को फाइल कीजिएगा। तो उम्मीद है कि सभी लड़कों को इसका कुछ न कुछ परिणाम जरूर मिले, आरटीआई का आपका कुछ फायदा जरूर हो जाएगा। तो यही मैं दिखा रहा हूँ कि वो जो 1295 दिनांक 18/6/2021 के आलोक में अंग्रेजी में 35 शब्द और हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट का स्पीड से 10 मिनट में करना अनिवार्य है। श्रीमान से आग्रह पूर्वक यह जानना चाहता हूँ, ये हमारा सवाल है, ये आपका भी सवाल होगा कि श्रीमान से आग्रह पूर्वक यह जानना चाहता हूँ कि जब सभी टाइपिंग टेस्ट के पालियों में शब्द की संख्या लगभग निश्चित थी तो हर पाली के टेस्ट में शब्द संख्या समान थे, तो की स्ट्रोक असमान क्यों? की स्ट्रोक असमान क्यों किया गया, इसकी हम लोग को जानकारी चाहिए। किसी पाली में 1840 था तो किसी में 2232 तक चला गया। इसलिए मैं बिहार से ये डिमांड करता हूं कि वो इस पर अपना जवाब दे। लगभग इससे में जिन छात्रों को की स्ट्रोक कम मिला वो तो आसानी से कर लिए, परंतु जिन्हें की स्ट्रोक मिला उनमें से बहुत छात्र टाइप पूरा नहीं कर सके। इस पर सहानुभूति पूर्वक विचार करते हुए हो सके तो एसएससी के आधार पर रिजल्ट प्रकाशित करने की कृपा करें। मैं यहाँ एसएससी इसलिए लिख रहा हूँ कि क्योंकि सेंट्रल एसएससी 35 का स्पीड जो है 10 मिनट में 1750 स्टॉक पर बनाती है। वहां पर रीडर का रिलैक्सेशन भी है 7% to 10% के बीच में। जौन सा कैटेगरी होता है उनका उस प्रकार से रिलैक्सेशन मिलता है। इसलिए ये मैं सभी छात्रों को बोलूंगा कि जिनका टाइपिंग स्ट्रोक कुछ कम हो गया जो उन्हें मिला था और वो अगर नहीं कर पाए हैं तो वो सभी बिहार से आरटीआई का फाइल करें और इतना आवेदन वहां भेजें। आपको बहुत ज़्यादा इसमें कॉस्ट भी नहीं लगने वाला कि बहुत टेंशन है। मुश्किल से 40 से 50 रुपये में आपका काम हो जाएगा। 10 रुपये में फॉर्म मिलता है, 10 रुपये का एक आईपीओ लगा देना है और इसे लिफाफा में पैक करके रजिस्ट्री कर दीजिए, बस आपका ये आरटीआई वहाँ चला जाएगा। कुछ तो एसएससी बिहार वाले सूचना देंगे कि आखिर क्यों ऐसा हुआ। बहुत सारे लोगों ने कहा कि सर अभी तो रिजल्ट आया नहीं, सूचना कैसे देगा। तो हम लोग रिजल्ट पे नहीं मांग रहे हैं, हम टाइपिंग टेस्ट जो कंप्लीट हो गया, जो प्रोसेस उन्हें कंप्लीट कर लिया, हमारी मांग है कि स्टॉक डिफरेंट क्यों दिया गया सभी छात्रों को, बस इसका वो हमें जवाब दे दे। ये जवाब
आगे आपको कोर्ट में बहुत काम करेगा, क्योंकि कोर्ट में अगर आप जाइएगा तो वकील साहब जो है आपसे यही बात करेंगे कि क्या आपने बिहार एसएससी से इसके बारे में कुछ जानकारी मांगी थी, आवेदन दी थी, तो यही आरटीआई आपको वहां पे काम करेगा। इसलिए मैं सभी छात्रों से ये बताना चाहता हूं कि आप ये आरटीआई जरूर करें, क्योंकि अगर आपको आगे लड़ना है, ये 8 साल का मेहनत ऐसे ही जाया नहीं देना है, इसलिए आपको आरटीआई फाइल करना होगा और ये आरटीआई आपके लिए बहुत ही काम करेगा। बस यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि आप किसी भी प्रकार से बिहार एसएससी को जगाएं कि वो इसके बारे में सही जानकारी आपको दे कि आखिर की स्ट्रोक डिफरेंट क्यों हुआ, उन्होंने की स्ट्रोक को डिफरेंट में क्यों करके दिया कि सभी स्टूडेंट परेशान होते रहे। टाइपिंग टेस्ट देने के बाद भी इतना दिन लोग परेशान रहा कि भाई टेस्ट कब लेगा, टेस्ट कब लेगा। जब टेस्ट हुआ तो फिर से सबको परेशानी में डाल दिया है। इसलिए सभी लोग आरटीआई फाइल करें और अपना प्रॉब्लम को सॉल्व को दूर करें, क्योंकि अभी बहुत सारी परेशानियां हैं। आज पता नहीं कहां कहां से न्यूज में 2016 का कुछ जिक्र सब कर दिया है, तो अभी तो रिजल्ट और पेंडिंग में ये लोग डालते रहेंगे। तो उसके पहले क्या है कि हम लोग के पास समय है, हम लोग ये आरटीआई फाइल करके सूचना मांगे और बिहार एसएससी को तो सूचना देना पड़ेगा और एनी हाउ देगा। अगर ये नहीं देगा, राज्य सूचना आयोग में हम लोग कंप्लेन करेंगे, पर सूचना हम लोग प्राप्त करके रखेंगे कि आखिर की स्ट्रोक क्यों अलग अलग दिया गया। अगर आपसे ये गलती हुई है तो आप सेंट्रल एसएससी का रूल पालन करो और हम लोग को 1750 स्टॉक पर रिजल्ट बनाकर लड़कों का कल्याण कराओ, क्योंकि जब ये 1750 स्टॉक पे भी काम करेगा तो मुश्किल से 10 से 15 हजार ही लड़का पास कर पाएंगे। ये भी नहीं कि बहुत ज्यादा कर जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लड़कों का स्टॉक जो है 1800, 900, 1000 के बीच में रह गए हैं। तो कम से कम इतना तो हो कि जो 1750 स्टॉक 10 मिनट में 35 के स्पीड से मार सकते हैं, कम से कम उनका तो सिलेक्शन टाइपिंग में हो, क्योंकि टाइपिंग का कोई वैल्यू रिजल्ट में नहीं आएगा। ये एक क्वालिफाइंग नेचर है, सिर्फ आपको पास करना है। आपको कंप्यूटर टंकन आता है कि नहीं, इसकी जानकारी चाहिए, तो वो जानकारी 35 के स्पीड पे ही क्लियर हो जाती है कि हाँ स्टूडेंट टाइपिंग जानता है। इसलिए बिहार एसएससी से ये रिक्वेस्ट होगा कि वो अपने रिजल्ट में इसका प्रावधान करें और सभी छात्रों का कल्याण कराएं। इसी के साथ मैं आप लोग सभी का धन्यवाद करता हूं और आप लोग से ये आशा करता हूं कि आप लोग आरटीआई फाइल करेंगे और अपने रिजल्ट को किसी भी मुकाम पे, किसी भी कीमत पे पाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि भाइयों और बहनों, आपका ये 8 साल का मौका बहुत आसानी से चला जा रहा है, इसे चूकिए नहीं। बहुत सारे भाइयों बहनों का टाइपिंग सेंटर के अंदर बहुत सारी परेशानियां हुई और उनका टाइपिंग अच्छा नहीं जा पाया। तो आप ये सोच रहे हैं कि 10 मिनट में उनका 8 साल बर्बाद हो गया। इसलिए आप लोग सभी जो टेस्ट जिनका 1750 स्टॉक से ऊपर गया है वो प्रयास करें और आरटीआई फाइल करें कि आपका रिजल्ट अच्छा से बन सके और आपका टाइपिंग टेस्ट बढ़िया हो। टीसीएस के पास 2 रूल है, दोनों में अगर वो फर्स्ट रूल अपनाता तो सेकंड क्यों नहीं अपनाएगा। सेकंड तो जब सेंट्रल एसएससी भी अपना रही है तो इसको भी अपनाना चाहिए। कि ये स्टॉक डिफरेंट हो गया है, इसलिए आपको लड़ना ही पड़ेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।